दोस्तों नमस्कार। आशा है आप सभी अच्छे होंगे। आज हम लेके आए हैं छोटे बच्चों की कुछ समस्याओं के बारे में एक छोटी सी जानकारी। होम्योपैथी एक ऐसी साइंस है जो कि बिना किसी साइड इफेक्ट के रोगों को ठीक करती है। बच्चों के गले में या छाती में सांस नली में स्ट्रेस्मा जमा होने के कारण गले से सांस साए की आवाज़ आने लगती है। लेकिन कभी कभी छाती व सांस नली से स्ट्रेस्मा निकल जाने पर साए साए की आवाज़ आती है। ऐसे लक्षणों में बच्चे को सबसे पहले आप बेसिलिनियम 200 की पोटेंसी में एक बूंद आधे कप पानी में डालकर उसे दें। उसके बाद में दूसरी जो दवा है वो इपिकाक 30 की पोटेंसी में 2 बूंद बच्चे को दिन में कम से कम 2 बार देते रहें। अगर इपिकाक से कोई फ़ायदा नहीं होता है तो फिर मक्सर औषधि की 6, 12 या 30 की पोटेंसी जो भी आपको अवेलेबल मिल जाए, इसकी 2 बूंद बच्चे को दिन में 3 बार देना चाहिए। याद रखें, एक दवा देने के तुरंत बाद दूसरी दवा ना दें, कम से कम आधे घंटे का अंतर रखें। ये एक छोटी सी वीडियो थी जो बच्चों के बारे में जानकारी थी। धन्यवाद। लॉन्ग लिव होम्योपैथी, लॉन्ग लिव एनीमैन।